Hi, thank you for clicking on this video and welcome to my channel Let's Spend Together. So I think you already know the purpose of this video. ये टाइटल पे बिल्कुल मेंशन किया हुआ है and you saw the thumbnail. शॉर्ट टाइम नहीं लेते हैं, आते हैं सीधा वीडियो पे. So if you saw my last video, आपको पता है ऑडियो का क्वालिटी बहुत ही घटिया था. But I'm using a shotgun mic, actually this one, Rode Video Micro, and I'm using this camera, Sony Alpha 7 Mark III. So this setup is quite expensive. एंड अगर आपके लिए सेटअप एक्सपेंसिव नहीं है तो फिर वो अलग इशू है. मेरे लिए बहुत एक्सपेंसिव है. सो मैं चाहूँगा इतना एक्सपेंसिव सेटअप अगर मैं यूज़ कर रहा हूँ तो इसका आउटकम भी थोड़ा अच्छा हो. बट लास्ट वीडियो में इसका ऑडियो बहुत ही घटिया था. सो इफ़ यू डोंट नो अबाउट दैट वीडियो, ये रहा उसका सैम्पल. Hi, what's up everybody, welcome to my channel Let's Spend Together. So if you are here for something spicy then I'm sorry to disappoint you, but this video is especially for all those Photoshop obsessed guys out there. आप देख सकते हो ऑडियो बहुत ही घटिया है. अब मैंने इसके बारे में YouTube पे सर्च किया बट मुझे कुछ ऐसा रिजल्ट नहीं मिला जो डायरेक्टली इस माइक के बारे में बात कर रहा हूँ. मे भी मैंने ठीक से ढूंढा नहीं होगा, बट जो भी हो मुझे कुछ ऐसा नहीं मिला जो डायरेक्टली इसके बारे में बात कर रहा हूँ. सो एक्चुअली हुआ क्या था, when I plugged this mic on this camera, मुझे पता नहीं था ऑडियो लेवल कितना रखना चाहिए. आई एम श्योर दोज हु आर प्लानिंग टू गेट दिस माइक एंड दिस कैमरा, उन्हें भी शायद नहीं पता होगा ऑडियो लेवल कितना रखना चाहिए. तो इफ़ यू नो दिस देन दैट्स गुड, यू कैन स्किप दिस वीडियो. आपको इस वीडियो से ऐसा कुछ भी पता नहीं चलने वाला जो कुछ नया होगा आपके लिए. सो यू कैन स्किप दिस. सो दोज हु डोंट नो, आप लोग शायद ऑडियो लेवल 10 से 15 के बीच में रख लेंगे. मैंने वही किया था. बट द प्रॉब्लम विद दिस कैमरा, ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है एंड बहुत नॉइस पिक करता है. तो लास्ट डे भी वही हुआ था, ये बहुत नॉइस पिक कर लिया था एंड फिर उस नॉइस को प्रोसेसिंग के टाइम में रिमूव करने का चक्कर में ऑडियो का वो हाल हो गया था. सो व्हाट शुड बी योर ऑडियो लेवल? ऑडियो लेवल को मैं सजेस्ट करूँगा 1 से 4 के बीच में रखें. राइट नाउ आई एम शूटिंग एट ऑडियो लेवल 2. तो इफ यू डोंट नो हाउ टू चेंज द ऑडियो लेवल, दिस इज हाउ यू चेंज द ऑडियो लेवल. फर्स्ट मेनू में आना है, फिर कैमरा आइकन का जो सेकेंड ऑप्शन है, दिस कैमरा आइकन टैब 2, इसमें सेकेंड पेज में आना है. यहाँ पे ऑडियो रिकॉर्ड लेवल, फ्रॉम हियर यू कैन सेट इट. आप देख सकते हैं मैंने लेवल 2 में रखा हुआ है इसको. एंड देन प्रेस दिस बटन एंड your audio level is set. Now I am shooting at audio level 2 and distance आप देख सकते हैं इतना distance है. and ये distance में ये ऑडियो जो माइक पिक कर रहा है काफ़ी यूजेबल ऑडियो है. तो मैं ही सजेस्ट करूँगा ऑडियो लेवल को इतना ही रखें. बट देयर इज़ अ प्रॉब्लम. अगर आप वीडियो को डायरेक्टली कैमरे में प्लेबैक करेंगे, यू कांट हियर एनी ऑडियो. अगर प्लेबैक वॉल्यूम फुल में भी होगा, आप देख सकते हैं आप प्लेबैक वॉल्यूम फुल है, फिर भी मुझे कोई ऑडियो नहीं सुनाई दे रहा है. बट व्हेन आई एम प्लेइंग दिस ऑन माई पीसी, मुझे ऑडियो सुनाई दे रहा है. सो आई डोंट नो ऐसा क्यों हो रहा है. मे बी आई शुड गेट वन मॉनिटरिंग हेडफोन. बट इन केस यू डोंट हैव वन, मैं सजेस्ट करूँगा ऑडियो लेवल को 1 से 4 के बीच में रखें. दिस विल हेल्प यू गेटिंग अ गुड क्वालिटी ऑडियो. सो आई थिंक ये आपका काम को सॉर्टेड कर देगा. यू विल नॉट फेस एनी प्रॉब्लम. So that is it for today guys. I hope the video was helpful. If it is helpful then please hit that like button and नहीं हो तो यार सब्सक्राइब कर दो, अच्छा लगता है. For now bye, I will see you guys in the next video.